ଆଜି ଆମେ ଡବଲ କଟରୀ ବ୍ଲାଉଜର କଟିଂ ବିଲକୁଲ ନୂଆ ମେଥଡ଼ରେ କରିବା। ସିଲେଇରେ ବିଲକୁଲ ନୂଆ ଥିଲେ ବି ଆପଣ ଏଇ ମେଥଡ଼ ଫଲୋ କରିକି ଗୋଟେ ଥରରେ ବ୍ଲାଉଜ କଟିଂ ଶିଖିପାରିବେ ଏବଂ ସବୁ ସାଇଜ୍ର ବ୍ଲାଉଜ ବହୁତ ସହଜରେ ଏଇ ମେଥଡ଼ ଫଲୋ କରିକି ବନେଇ ପାରିବେ। ବ୍ଲାଉଜ କଟିଂ କରିବା ପାଇଁ ଏଠି ଗୋଟେ ସାଇଜ୍ ଆମକୁ ନେବାକୁ ହେବ, ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ 36 ସାଇଜ୍ ନେଇଛି। ଏଇ ସାଇଜ୍ରେ କଟିଂ କରିକି ଦେଖେଇବି, ସ୍କ୍ରିନ୍ ଉପରେ ମେଜରମେଣ୍ଟ ଅଛି, ଦେଖିପାରିବେ। ପେପର୍କୁ ଏଠି ମୁଁ ଡବଲ ଫୋଲ୍ଡରେ ନେଇଛି। ବ୍ୟାକ୍ ପାର୍ଟ ଲେନ୍ଥ 13 ଇଞ୍ଚ ଅଛି। ଏଠି ମୁଁ 14 ଇଞ୍ଚରେ ଲେନ୍ଥ ମାର୍କିଂ କଲି। ସମାନ ଲେନ୍ଥ ମାର୍କ କରିବା ପାଇଁ ଆଉ 2 ଚିହ୍ନ ଦେଲି 14 ଇଞ୍ଚରେ, ତାପରେ ଚିହ୍ନ ଗୁଡ଼ାକୁ ମିଶେଇକି ଗାର ଟାଣିଲି। ଶୋଲ୍ଡର ଆମର ଡିପ୍ ନେକ୍ ହିସାବରେ ମାର୍କିଂ ହୁଏ, ତ ବ୍ୟାକ୍ ନେକ୍ ଡିପ୍ ଥିବାରୁ ମୁଁ ଏଠି 5.25 ଇଞ୍ଚରେ ଶୋଲ୍ଡର ମାର୍କ କଲି। ସେଠୁ ତଳକୁ ଗାର ଦେବା ଆର୍ମ ହୋଲ୍ ପାଇଁ। ଆର୍ମ ହୋଲ୍ ଆମର ଫର୍ମୁଲା ଅନୁସାରେ 6 ଇଞ୍ଚରେ ମାର୍କ ହୋଇଥାନ୍ତା, କିନ୍ତୁ ନେକ୍ ଡିପ୍ ଥିବାରୁ 5.75 ଇଞ୍ଚରେ ମୁଁ ମାର୍କ କଲି। ଆର୍ମ ହୋଲ୍ ଗାରରୁ ଆଗକୁ ଚେଷ୍ଟ ଲାଇନ୍ ଡ୍ର କଲି। ଏଠି ଚେଷ୍ଟ ମାର୍କିଂ ହେବ। ଆପଣଙ୍କର ଛାତି ଯାହା ବି ଅଛି ତାକୁ 4ରେ ଡିଭାଇଡ଼ କରିବେ, ଯାହା ବାହାରିଲା ସେଥିରେ ମାର୍ଜିନ୍ ଯାହା ବି ରଖିବାର ଅଛି ପ୍ଲସ୍ କରିକି ମାର୍କ କରିଦେବେ। ସୋ ଏଭଳି ଭାବେ ମୁଁ ଏଠି ଚେଷ୍ଟ ପାଇଁ 10.5 ଇଞ୍ଚରେ ମାର୍କ କଲି। ତଳେ ଅଣ୍ଟାର ଫୋର୍ଥ ପାର୍ଟ ପ୍ଲସ୍ ମାର୍ଜିନ୍ ମାର୍କ କରିପାରିବେ, ନହେଲେ ଚେଷ୍ଟ ଲାଇନ୍ରୁ 1/2 ଇଞ୍ଚ କମ୍ ମାର୍କ କରିପାରିବେ। ତ ଏଠି ମୁଁ ସେଭଳି 10 ଇଞ୍ଚରେ ମାର୍କ କଲି। ତାପରେ ଫିଟିଂ ଓ ମାର୍ଜିନ୍ ଲାଇନ୍ ମିଶେଇକି ଗାର ଟାଣିବା। ତାପରେ ଆର୍ମ ହୋଲ୍ କର୍ଭ ସେପ୍ ପାଇଁ ଏହି କର୍ଣ୍ଣର୍ରୁ 1.4 ଇଞ୍ଚ କ୍ରସ୍ରେ ଗୋଟେ ଚିହ୍ନ ଦେଲି। ଆର୍ମ ହୋଲ୍ ଗାରର ସେଣ୍ଟର ପଏଣ୍ଟ ମାର୍କ କରିବା। ସବୁ ଚିହ୍ନକୁ ଲଗେଇକି ଏଭଳି ସେପ୍ ସ୍କେଲ୍ରେ ମୁଁ କର୍ଭ ସେପ୍ ଦେଲି। ଏବେ ବେକ ଚଉଡ଼ା ଏଠି ମୁଁ ଉପରେ 2 ଇଞ୍ଚରେ ମାର୍କ କଲି, କାହିଁକି ନା ଆମେ ବ୍ୟାକ୍ ନେକ୍ ଡିପ୍ କରୁଛେ। ନେକ୍ ଲେନ୍ଥ 9 ଇଞ୍ଚ ନେଲି, ତଳେ ବେକ ଚଉଡ଼ା 2.5 ଇଞ୍ଚ ରଖିଲି। ତାପରେ ଉପର ତଳ ବେକ ଚଉଡ଼ା ଚିହ୍ନକୁ ଗାର ଦେଇକି ଯୋଡ଼ିବା ସହିତ ସେପ୍ ସ୍କେଲ୍ରେ ନେକ୍ ରାଉଣ୍ଡ ସେପ୍ ଦେଲି। ବ୍ୟାକ୍ ଡାର୍ଟ ପାଇଁ ଅଣ୍ଟାର ଫିଟିଂ ଲାଇନ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମାପିକି ସେଣ୍ଟର୍ରେ ଚିହ୍ନ ଦେବା। ସେଠୁ ପ୍ଲିଟ୍ ପାଇଁ 4 ଇଞ୍ଚରେ ଗାର ଟାଣିଲି। ଏହି ଗାରର ଦୁଇପଟେ 1/2 ଇଞ୍ଚ ମାର୍କ କଲି। ତାପରେ କ୍ରସ୍ରେ ଉପର 4 ଇଞ୍ଚ ସହିତ ମିଶେଇଲି ବ୍ୟାକ୍ ଟକ୍ସ ପାଇଁ। ଏବେ କଟିଂ କରିନେବା। ଏବେ ବ୍ଲାଉଜର ଫ୍ରଣ୍ଟ ପାର୍ଟ କଟିଂ କରିବା। ଫ୍ରଣ୍ଟ ପାର୍ଟରେ ଲେନ୍ଥ ଆମକୁ 1/2 ଇଞ୍ଚ ଏକ୍ସଟ୍ରା ରଖିବାକୁ ହେବ, କାହିଁକି ନା ଏଠି ଆମର ଭି ପଟି ଜଏନିଂ ହେବ, ସେଥିପାଇଁ ତଳେ ମୁଁ 1/2 ଇଞ୍ଚ ଚିହ୍ନ ଦେଲି ଓ ଗାର ଟାଣିଲି। ତାପରେ ସେହି ଗାରର ଏପଟେ ବ୍ୟାକ୍ ପାର୍ଟକୁ ସମାନ ଭାବେ ରଖିକି ମାର୍କିଂ କରିବା। ଫ୍ରଣ୍ଟ ଆର୍ମ ହୋଲ୍ ସେପ୍ ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ବ୍ୟାକ୍ ପାର୍ଟ ଭଳି ଆର୍ମ ହୋଲ୍ ଗାର ଓ ଚେଷ୍ଟ ଲାଇନ୍ ଟାଣିଦେବା। କର୍ଣ୍ଣର୍ରୁ ଏଠି 1 ଇଞ୍ଚ ମାର୍କ କରିବା ଫ୍ରଣ୍ଟ କାଖ ଗୋଲେଇ ପାଇଁ। ତାପରେ ଆର୍ମ ହୋଲ୍ ଗାରର ସେଣ୍ଟର ପଏଣ୍ଟରୁ ଭିତରକୁ 2 ସୁତ୍ ଖଣ୍ଡେ ମାର୍କ କଲି। ଏହି 2 ସୁତ୍ ଚିହ୍ନକୁ ଲଗେଇକି 1 ଇଞ୍ଚ ସହିତ ମିଶେଇକି ଆଗ କାଖ ଗୋଲେଇ ମାର୍କ କରିବା ଫିଟିଂ ଲାଇନ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ। ବ୍ୟାକ୍ ପାର୍ଟ ଭଳି ଫ୍ରଣ୍ଟ ପାର୍ଟରେ ମଧ୍ୟ ବେକ ଚଉଡ଼ା 2 ଇଞ୍ଚ ମାର୍କ କଲି। ଫ୍ରଣ୍ଟ ବେକ ଲମ୍ବା 6 ଇଞ୍ଚ ରଖିଲି। ଫ୍ରଣ୍ଟ ପାର୍ଟରେ ତଳେ 2 ଇଞ୍ଚ ଚଉଡ଼ା ମୁଁ ମାର୍କ କଲି ବେକ ପାଇଁ। ତାପରେ ଗାର ଦେଇକି ଫ୍ରଣ୍ଟ ନେକ୍ ରାଉଣ୍ଡ ସେପ୍ ଦେଲି।
वि पट्टी पाई काज हुक पट्टी साइड रे 3.5 इंच मार्क करंतु। अपोजिट रे 2.5 इंच मार्क करली। 3.5 इंच चिन्ह रु 2.5 इंच चिन्ह को एभली गार दे कि जोड़ी दबा। वि पट्टी रे परफेक्ट फिटिंग पाई एभली टिके कर्व शेप दबा पाई वि पट्टी गार ऊपर 3 इंच रे गोटे मार्क करली। सही 3 इंच रु हाफ इंच तल गोटे चिन्ह देली। तापर एमती टिके स्केल रे कर्व शेप देली। आगो को पुणी स्केल रे नॉर्मल शेप दे दबा। एबे हमें कटोरी मार्क करिबा। कटोरी बाहर करिबा हमें फॉर्मूला अनुसार आपणकर छाती जो साइज रो भी थिबो ताको 6 रे डिवाइड कर देबे जहा बारिबो ताहा हमर कटोरी रो लेंथ। एठी मु 36 छाती पाई 6 इंच रे कटोरी मार्क करली। 6 इंच रु ऊपर को गोटे गार दे दबा कटोरी से परफेक्ट ड्रा करिया पे। एबे नेक लाइन रे 5.2 इंच रे मार्क करली। तापर एमिते कटोरी शेप दबा। देखो तो आर्मोल साइड रे कटोरी हमर 2.2 इंच रे बाहरला। एठी 2 इंच रु अधिक ही जेमती रहिबा ताहा देखिबे। तापर सब चिन्ह को लगे कि कटोरी मार्क करली। एटा हला हमर सिंगल कटोरी। एबे आमे आकु डबल कटोरी करिया पे मार्किंग करिबा। बस्ट पॉइंट हिसाब रे आमे डबल कटोरी मार्क करिबा। ब्लाउज रो माप नेला पर बस्ट पॉइंट मोर 8.5 इंच अछि। शोल्डर जॉइनिंग पे 8.5 इंच रे अधो इंच ऐड करला पर 9 इंच रे बस्ट पॉइंट चिन्ह देले। देखो तो फ्रेंड्स एठी हमर कटोरी डिवाइड हे गला। देखो तो मापी की मुझे इठी देखो छी ऊपर कटोरी हमारे इठी 3.2 इंच अछि और तल कटोरी हाफ इंच कम माने 2.2 इंच ही अछि। ऊपर कटोरी तल कटोरी ठारु हाफ इंच जेमिति अधिक रहिबो सेमिति आपण ध्यान देबे। एहा हमर बेसिक कटोरी आ याको आमे एबे बड़ करिबा। प्रथमे मार्किंग उपरे कटिंग करनबा। एबे फ्रेंड्स कटोरी दुईटी को काटिके अलग कर दबा। प्रथमे ऊपर बेसिक कटोरी को बढ़ेबा। ध्यान रखिबे ऊपर कटोरी को एभली क्रॉस रे सब बेले आपण काटिबे। एठी मो बेसिक कटोरी को एभली पेपर ऊपर क्रॉस रे रखिले। तापर एज इट इज मार्क कर दबा। एबे देखंतु एही बेसिक कटोरी को काढ़ दबा। यार किछि काम नाही। एबे एपटे हुक काजपट्टी साइड रे 1 इंच ओ आर्मोल साइड रे 1 इंच एक्स्ट्रा कटोरी रे मार्क करली। गार देके एक्सटेंड कर दबा। नेक लाइन साइड रे हाफ इंच ओ काज हुक पट्टी साइड रे हाफ इंच मार्क करंतु। आर पटे हाफ इंच को 1 इंच सहित एभली गोलई देकि जोड़ंतु। तापर एभली साइड रे गार देकि 1 इंच सहित जोड़ंतु। कटोरी रो तले जो गार अछि तार सेंटर पॉइंट मार्क करिबा। सेंटर पॉइंट रु 1 इंच तल को एभली गार दबा। तापर एही 1 इंच को कटोरी रो दुई साइड रे जो 1 इंच बढ़े थिले ता सहित क्रॉस रे गार देकि मिसेई दबा। एटा हमर रियल कटोरी। एहा को कपड़ा उपरे कटिंग करला बेले किछि एक्स्ट्रा नबाकु होयनी। एबे तळ सेकंड कटोरी आमे बढ़ेबा। ता पई बेसिक कटोरी को नेली। फिटिंग लाइन पटे जो अधिक अछि ताहा आमे मापिबा।
एठी मोर 2.5 इंच अच्छी 1 इंच एक्स्ट्रा नबा मार्किंग कला बेले माने 3.5 इंच रे चौड़ा रहिबो। प्रथमे ऊपर कटरी को पेपर ऊपर रखिबा, ऊपर कटरी रो जहाँ लेंथ अच्छी एठी सेती की मार्क कर दबा। तापरे 2.5 इंच रे 1 इंच ऐड करी 3.5 इंच चौड़ा मार्क करिबा। आपण जहाँ भी माप बाहर ला सेथिरे 1 इंच मिसेई की मार्क करिबे। प्रथमे चिन्ह उड़ा को मिसेई की बॉक्स टाइप रा गारा दे दबा। तापरे ताकु मझिरे एमिती फोल्ड कर देबे। खोला पट दुई कॉर्नर साइड रे एबे हाफ इंच मार्क करिबे। सही हाफ इंच को मझि सेंटर सहित गार देके एभली जॉइंट कर दियंतु। तापरे कटिंग करनबा। एभली भाबे आमर दुईटी एक्सटेंडेड कटरी बाहरी गला। एबे आमे स्लीव्स कटिंग करिबा। तापाई बैक पार्ट रा आर्म होल मापिबा। ऊपर कांध सिलाई पाई मार्जिन छाड़ी की इंची टेप को आर्म होल को लगे की फिटिंग लाइन पर्यंत मापंतु। एठी मोर 8 इंच रहिला। 8 इंच रे हाफ इंच ऐड करिबा फ्रंट शेप पाई एक्स्ट्रा दरकार। एठी मो स्लीव्स कटिंग पाई पेपर को नेली। स्लीव्स लेंथ 5 इंच अच्छी। शोल्डर जॉइनिंग और तले पट्टी फोल्डिंग 1 इंच ऐड कला पर 6 इंच रे चिन्ह देली। 6 इंच रे गोटे लाइन ड्रॉ कली। तापर आर्म डाउन 3 इंच रे चिन्ह देली। आर्म डाउन 3 इंच रे गोटे लाइन ड्रॉ कली। ऊपर कॉर्नर रु 8.5 इंच मार्क कली 3 इंच आर्म डाउन गार रे। महुरी 12 इंच रे अधा 6 इंच रे तले मार्क कली। ऊपर तले 1.5 इंच मार्जिन मध्ये मार्क कली। तापर फिटिंग और मार्जिन लाइन ड्र करिबा। ऊपर कॉर्नर रे 1.5 इंच स्ट्रेट रहिबा पई मार्क कली। 1.5 इंच रु 8.5 इंच पर्यंत एभली कर्व शेप देबा। एहा हमर बैक आर्म होल कर्व। बैक आर्म होल कर्व रु 1/2 इंच भीतर को फ्रंट आर्म होल कर्व शेप देबा। एबे कटिंग करना। एबे हमर डबल कटरी ब्लाउज रो कटिंग पूरा कंप्लीट हला। ए वीडियो देखिबा परे आपण अति सहज रे जो साइज हेले भी कटरी ब्लाउज इजीली कर परिबे। सो फ्रेंड्स, आशा करिबी आजिर वीडियो आपण मानको निश्चित भाबे पसंद आस्थिबो। वीडियो भल लागिले लाइक शेयर कमेंट आ सब्सक्राइब करंतु। पूर्ण देखाबा नुवा वीडियो रे। धन्यवाद।